आए हैं गांधी बाग। दोस्तों ये एक हमारे शहर का बहुत बड़ा पार्क है। इसका नाम पहले कंपनी गार्डन था और ये नीचे के टाइम से है। और आज संडे भी था, बच्चों को भी क्लास लगी थी, तो बच्चे कह रहे थे आज हम गांधी बाग चलेंगे। तो आज हम यहाँ पर आए और आपको भी दिखाती हूँ कितना बड़ा पार्क है ये। आप भी एंजॉय करिए। बड़का पेड़ है ये और इसके ऊपर भी पत्ते हैं। आप जानते हैं ऊपर सारी रखा जाता है, बड़ी चीज़ रखी जाती है जैसे कि फूल बना गांधी बाग के प्रांगण में ही मंदिर भी है। आइए आपको मंदिर दिखाती हूँ। अभी फिलहाल मंदिर का टाइम नहीं हुआ है ना खुलने का, अभी मंदिर बंद है।
उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक, शेयर और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।